एक विशाल बरगद के पेड़ पर एक अजीब पक्षी रहता था, जिसके दो सिर थे लेकिन एक ही शरीर था। दोनों सिरों का अपना अलग दिमाग था और वे अक्सर छोटी छोटी बातों पर लड़ते रहते थे। एक दिन एक सिर को एक बहुत ही स्वादिष्ट और मीठा फल मिला। उसने मजे से उसे खाना शुरू कर दिया। दूसरे सिर ने कहा, भाई, थोड़ा मुझे भी चखाओ, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। पहले सिर ने स्वार्थ में आकर कहा, क्यों दूं? हमारा पेट तो एक ही है, मैं खाऊं या तुम, बात तो एक ही है, इसे मैं ही खाऊंगा। दूसरे सिर को बहुत बुरा लगा और उसने मन ही मन बदला लेने की ठान ली। कुछ दिनों बाद दूसरे सिर को एक जहरीला फल मिला। उसने कहा, तुमने उस दिन मुझे मीठा फल नहीं दिया था, आज मैं यह जहरीला फल खाऊंगा और तुम्हें मजा चखाऊंगा। पहले सिर ने बहुत समझाया कि अगर तुम जहर खाओगे तो हम दोनों मर जाएंगे, क्योंकि हमारा शरीर एक ही है। लेकिन गुस्से में अंधे दूसरे सिर ने जहरीला फल खा लिया। नतीजा यह हुआ कि शरीर में जहर फैल गया और वह अनोखा पक्षी मर गया।